भैया उसको दबाओ, ऊपर वाले वो जो पहला वाला पाइप है उसको दबाने की कोशिश करो, पीछे की तरफ दबाओ, पहला वाला पाइप। थोड़ा सा वो पाइप को दबाओ। हाँ हाँ, इसको दबाओ, बस बस। ऐसे नहीं, ऐसे अंदर की तरफ लो। आराम आराम से, आराम आराम से। रुक जाओ रुक जाओ भैया, रुक जाओ रुक जाओ। राम जी ये तो खराब पसंद है। आ जाएगा आ जाएगा, जाएगा जाएगा। हाँ